दिवाली से पहले दिल्ली एनसीआर समेत देश भर में पटाखों की बिक्री को लेकर आज सुप्रीम कोर्ट ने एक अहम फैसला सुना दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने कुछ शर्तों के साथ पटाखे की बिक्री को मंजूरी दे दी है। सुप्रीम कोर्ट ने पटाखे चलाने के लिए समय सीमा तय करते हुए कहा है कि दिवाली पर लोग रात 8 बजे से 10 बजे तक पटाखे चला सकेंगे। इसके अलावा क्रिसमस और न्यू ईयर पर रात 11:15 बजे से 12:15 बजे तक ही पटाखे चलाने की इजाजत होगी। कोर्ट के इस फैसले के बाद दिवाली पर देश में पटाखों की गूंज जरूर सुनाई देगी और लोग धमाकेदार अंदाज में दिवाली मना पाएंगे। लेकिन कोर्ट ने साथ ही ये भी कहा है कि लोग कोशिश करें कि कम प्रदूषण वाले पटाखों का इस्तेमाल करें ताकि पर्यावरण को कोई नुकसान ना पहुंच सके। सुप्रीम कोर्ट की शर्तों के अनुसार कोई भी विक्रेता ऑनलाइन पटाखे नहीं बेच सकेगा। कोर्ट ने इस मामले में सभी याचिकाकर्ताओं के अलावा पटाखा व्यापारी, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड समेत एनजीओ के पक्ष जानने के बाद 28 अगस्त को अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इससे पहले साल 2017 में कोर्ट ने प्रदूषण के मद्देनजर दिवाली से पहले दिल्ली एनसीआर में पटाखों की बिक्री पर रोक लगा दी थी। दिवाली से ठीक पहले 9 अक्टूबर को सुप्रीम कोर्ट ने प्रतिबंध लगाते हुए आदेश दिया था कि कुछ शर्तों के साथ पटाखों की बिक्री 1 नवंबर 2017 यानी दिवाली गुजर जाने के बाद फिर से की जा सकेगी। पर्यावरण पोस्ट भी जनता से यही आग्रह करता है कि पटाखे चलाकर के दिवाली को पूरे हर्षोल्लास के साथ मनाएं, लेकिन साथ ही अपने स्वास्थ्य का और पर्यावरण संरक्षण का भी ख्याल रखें। सब्सक्राइब करें पर्यावरण पोस्ट।